हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लाया हूँ जो जापानी टार्च आ रहे हैं विदेशी। आज उनका काफ़ी डेमो टार्च जो चाइनीज़ टार्च है उसका रिपेयरिंग मैं आपको दिखाता हूँ। इस टार्च में जो फॉल्ट है दोस्तों वो स्विच की प्रॉब्लम है, स्विच ख़राब है। तो आज मैं आपको स्विच चेंज करना दिखाता हूँ, साथ ही साथ इसको खोला कैसे गया और इसकी पैकिंग कैसे हुई ये भी आपको बताता हूँ। इसमें कौन से चार्जर लगेंगे, कौन सी बैटरी है, क्या कनेक्शन है ये भी बता देते हैं। ये दोस्तों एलईडी कटोरी है और इस पर डबल स्विच कनेक्शन था। ठीक है, डबल स्विच कनेक्शन देखिए, यहाँ 3 पॉइंट है, यहाँ पर ये 2 स्विच है तो फंक्शन काम करेगा। 3.7 वोल्टेज की बैटरी है दोस्तों, 2500 mAh की होती है। और ये इसका कैप है, ये बॉडी है एल्युमिनियम की। ठीक है, अब मैं इसकी रिपेयरिंग आपको दिखाता हूँ। रिपेयरिंग के लिए सबसे पहले दोस्तों आप ये जानिए कि इसे खोलना कैसे है। मैं आपको वीडियो उल्टा दिखा रहा हूँ क्योंकि हमने ऑलरेडी इसको खोल रखा है। अब मैं इसकी पैकिंग की वीडियो आपको दिखा दूँगा तो आप उसको उल्टा करने लगे तो आपको खोलना समझ में आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, पहले मैं स्विच रिक्वेस्ट करता हूँ। लगा चुके हैं नया, और ये खराब पिंच नीचे ट्यूब लग जाने की वजह से ख़राब हो गया था, कोई घर पर बना रहा था इसको। और ये वो उसका रबड़ जिसमें फट चुका है, यहाँ पर लगाया जाएगा। तो रबड़ के दोस्तों आप ऐसे लगा के ऐसे चिपकी से सेट कर लेंगे, लग जाएगा। और उसके बाद इसको इस कवर से ऐसे ढक देंगे आप। ऐसे पैक करने के बाद आप इसको यहाँ से अंदर ले लेंगे, यहाँ पर कट डाल लेंगे। इस चीज़ का पोर्शन इस चीज़ का आना चाहिए। ठीक है, अगर आगे आप जाते हैं पैक करना है कुछ देख सकते हैं। इसको हम फिट कर रहे हैं। रबर को इस तरह लगा लेंगे आप, प्लेट लगाने से पहले, फिर भी आपको खोलना पड़ सकता है।